टाटा ने अगले 5 साल का प्लान बनाया है, जिस प्लान का नाम यान रखा है, जिसमें वो 5 साल के अंदर ही पूरी दुनिया का 30% एयरलाइन मार्केट कैप्चर कर लेंगे। टाटा के पास अभी 4 एयरलाइन कंपनी ऑलरेडी है, एयर इंडिया, विस्तारा, एयर एशिया, एयर इंडिया एक्सप्रेस, जिसे टाटा एक साथ मर्ज करने वाला है, जिसके बाद टाटा के पास इंडिया की दूसरी सबसे बड़ी एयरलाइन कंपनी हो जाएगी। और वही टाटा न्यू एयरक्राफ्ट डील करने वाला है, जिसमें वो 500 से ज्यादा एयरक्राफ्ट परचेज करने वाला है। वहीं टाटा के पास अभी 218 एयरक्राफ्ट ऑलरेडी है, जिसमें वो $400 मिलियन खर्च करके पुराने एयरक्राफ्ट में लग्जरी फीचर डालेगा। वहीं नए एयरक्राफ्ट के लिए वो $100 बिलियन से भी ज्यादा खर्च करने वाला है, जो कि अपने आप में ही बहुत बड़ी बात, क्योंकि एलोन मस्क ने बस $43 बिलियन में ट्विटर खरीदा था, तो उसके लिए दुनिया में इतना हंगामा हुआ था। लेकिन टाटा $100 बिलियन खर्च करके 500 से ज्यादा एयरक्राफ्ट परचेज करने वाला है, जो कि पूरी दुनिया की सबसे बड़ी डील कहलाएगी।